हेलो एवरीवन, वेलकम टू इंटरेस्टिंग फूड एंड लाइफस्टाइल। आज मैं आपके साथ मटर चाट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही हेल्दी होती है और डिलीशियस होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मटर चाट बनाने के लिए मैंने मटर लिया है और इसको 4-5 घंटे के लिए सोक करके रखा था। उसके बाद इसे 4 सीटी लगाकर मीडियम आंच पे उबाल लिया है। उसके बाद मैंने उबले हुए 2 आलू लिए हैं, 1 मीडियम साइज़ की प्याज ली है और 1 टमाटर लिया है और 1 हरी मिर्च ली है। इसको भी बारीक बारीक कट कर लिया है। मटर चाट बनाने के लिए मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे हींग और जीरा। हींग और जीरे को अच्छे से भुनने देंगे। देखिए जीरा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च और टमाटर। ऑयल के साथ इसे मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़े मसाले, 1 चम्मच नमक। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालिएगा। इसे मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही हम डालेंगे 1/2 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, 1/2 चम्मच अमचूर पाउडर, 1/2 चम्मच कोरिएंडर पाउडर। और इन सब मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भुनने देंगे 30 सेकंड्स के लिए। देखिए मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और टमाटर भी गल चुके हैं। ऑयल छोड़ दिया टमाटरों ने। अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू अपने और इसमें इसको कट कर लेंगे मोटे मोटे पीसेस में। और आलूओं को इसमें 2 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे हम मसाले के साथ। देखिए आलू भुन चुके हैं, अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। अब इसमें हम डालेंगे उबली हुई मटर। मटर को इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मटर को आलूओं के साथ हम अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे 4 मिनट तक। देखिए हमारी मटर अच्छे से भुन चुकी हैं। 4 मिनट हमें इसे लगे हैं अच्छे से भूनने में। अब इसमें हम डालेंगे लेमन का जूस और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज, जो हमने काट के प्याज रखी थी। इसमें प्याज की कटी हुई प्याज का क्रंच जो आता है बीच बीच में मुंह में, वो बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। प्याज डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। देखिए गाइस हमारी चाट बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।